नमस्कार दोस्तों, मैं हूं शील और आप देख रहे हैं अपना मनपसंद यूट्यूब चैनल कॉमेडी शील। कॉमेडियन शील यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आपको पहले बता दूं कि मैं यहां पर बैकग्राउंड में आपको दिख रहा होगा, मैं गांव में आया हूं, नेचर में शूट कर रहा हूं। यहां पे मेरे पास कोई माइक नहीं है, शायद मेरी आवाज़ आप तक शायद अच्छे से आ रही होगी, मुझे नहीं पता, लेकिन आनी चाहिए क्योंकि खैर। तो हाँ, और बैकग्राउंड में तो कुछ नॉइज़ भी हो सकता है, इसके लिए माफ़ी चाहते हैं आपसे, क्योंकि बिना माइक का शूट कर रहे हो और ट्राइपॉड है नहीं, वो सामने दीवार पर रखे हैं अपने कैमरे को। तो चलिए शुरू करते हैं। हाँ, इससे पहले आपको बता दूं कि मैंने कल डाली थी अमरीश पुरी साहब की मिमिक्री, आपको बेहद पसंद आया अमरीश पुरी साहब की मिमिक्री, मुझे बेहद खुशी हुई। तो कल मैंने अमरीश पुरी जी की मिमिक्री सिखाई थी और आज आपको सिखाऊंगा मैं धर्मेंद्र जी की मिमिक्री, यानी कि धर्मेंद्र जी की मिमिक्री कैसे निकालते हैं, कैसे कर सकते हैं आसान टिप्स के साथ। तो चलिए शुरू करते हैं। देख रहे हैं अपना आवाज़ की कितना मूव कर रहा है, ओ ऐसे जी। चलिए तो अच्छा फिर से हाँ वहीं से लेंगे। तो ब्रेक के बाद आपका फिर से स्वागत है दोस्तों। चलिए तो आपको बता दूं कि चलिए धर्मेंद्र साहब की मिमिक्री निकालने के लिए आपको करनी क्या पड़ेगी, वही बेहद पुरानी टिप्स है जो हर बार मैं टिप्स बताता हूँ, लेकिन इसमें कुछ डिफरेंट है क्योंकि इनकी आवाज़ जो इनकी वॉइस है काफ़ी सबसे अलग है, बाकी सारे कैरेक्टर से इनकी आवाज़ अलग है। कैसे इनकी आवाज़ सीखने के लिए आपको करना क्या पड़ेगा, सबसे पहले यहाँ पे ध्यान दीजिए, पहले पानी पी के गला को साफ कर लीजिए अच्छे से, क्योंकि इनकी आवाज़ निकालने के लिए आपको किसी भारीपन की जरूरत नहीं है, आप अपने नॉर्मल आवाज़ से भी इनकी आवाज़ को निकालने की कोशिश कर सकते हैं। हाँ देखिए कैसे, मैं इनकी आवाज़ में आपको सुनाता हूँ। मैं किस्म चुन चुन के मारूंगा, चुन चुन के मारूंगा, मैं तेरा खून का बदला लूंगा। तो ये इनकी आवाज़ है। अब ये निकलती कैसे, पहले तो अपने साउंड पे फोकस कीजिए, ऐसे आवाज निकालिए, पतला कर लीजिए, अपनी नॉर्मल आवाज में बोलिए, ऐसे पतला अपनी नॉर्मल आवाज बोलिए और तुरंत उसे पतला कर लीजिए, ऐसे। फिर डायलॉग प्रिपरेशन, मैंने जो आपको पॉइंट बताया था, ये तो आपकी वॉइस हो गई साउंड। फिर डायलॉग प्रिपरेशन, अब डायलॉग उठा के ले आइए। जैसे कोई डायलॉग ले लीजिए कि कुत्ते के बच्चे मैं तेरा खून पी जाऊंगा, अब ये डायलॉग हो गया, कुत्ते के बच्चे मैं तेरे खून पी जाऊंगा। कैसे निकला आवाज, आपने पकड़ा मेरी पॉइंट्स को, कुत्ते के बच्चे। अब इस आवाज में आपको एक और पकड़ में आनी चाहिए, क्या आपने शायद नहीं पकड़ा है। कल मैंने आपको क्या बताया था, कल मैंने आपको अमरीश पुरी जी की मिमिक्री में बताया था कि देखो, पहले बात एक छोटी सी जानकारी आपको दे दूं कि देखो मिमिक्री क्या होता है। कि मिमिक्री आप अगर मेरे शुरू से जितने एपिसोड देखते आ रहे हैं तो ही आप ये एपिसोड को समझ पाएंगे, नहीं तो आप जाके पहले अमरीश पुरी जी की मिमिक्री सीखिए। चलिए आपको बताते हैं, पहले करना क्या पड़ेगा आपको, नॉर्मल तरीके से आप देखिए। पहले कल मैंने अमरीश पुरी जी की आवाज़ में आपको बताई थी कि आवाज़ को ऊंचा सुर ले जाइए और अंत में फाड़ दीजिए आवाज़ को। कैसे, अरे भाई आवाज़ फटने लगा, उसी तरह यहाँ पर धर्मेंद्र जी की आवाज़ में जय, मतलब जय, तो पहले अपनी आवाज़ में प्रैक्टिस कीजिए जय, उसके बाद आवाज़ को पतला कीजिए और अंत में फाड़ दीजिए ऐसे जी। कुत्ते के बच्चे मैं तेरा खून पी जाऊंगा। उसके बाद आती है आपकी एक्सप्रेशंस, मेरे चेहरे के एक्सप्रेशन देखिए, कुत्ते के बच्चे, यानी कि आपका मुंह यहाँ ज्यादा खुलना चाहिए और ये ऐसे होना चाहिए, ऐसे, कुत्ते के बच्चे मैं तेरा खून पी जाऊंगा। बॉडी लैंग्वेज, आपकी उंगली के एक्सप्रेशंस, वो अधिकतर आपने देखा होगा कि उंगली दिखा के बात करते हैं ऐसे करके, ऐसे। तो ये कुछ आपकी बॉडी जेस्चर्स हो गए, ये सब आपको मिलाकर बोलना है, तो आप आसानी से सीख सकते हैं। अच्छा, अब अगली पॉइंट्स की बात करते हैं। तो ये हो गया आपका, मैंने क्या क्या बताया आपको, एक्सप्रेशन बताया, आपकी साउंड या वॉइस बताई, उसके बाद मैंने आपको, हाँ अब आती है फीलिंग्स। अब आवाज़ निकालने के लिए आपको फीलिंग की पूरी ज़रूरत पड़ती है, और वो कैसे निकलेगी, आप पहले उनकी कोई वीडियो देखिए, वीडियो देखने के बाद उनको अपने अंदर उतारिए, कॉपी कीजिए, चलिए उनके तरह, वॉक कीजिए उनकी तरह। उसके बाद क्या करना है आपको, तब डायलॉग की पूरी अच्छे से प्रिपरेशन कर लीजिए। डायलॉग प्रिपरेशन में आपको बताई है, डायलॉग को रट लीजिए अच्छे से, क्योंकि बिना डायलॉग के बोलने में आपको तकलीफ आ सकती है। कैसे, तो आपने देखा मेरी आवाज़ को किस तरह से, सारा काम भाई यहाँ का है, जितना काम है सारा के सारा काम गला का है। कुत्ते के बच्चे
और शुरुआत कहाँ से करना है, ये सबसे बड़ी समस्या आपके सामने आती है। कुछ लोग मुझसे बात में कमेंट करके उन्होंने पूछा मुझसे। इससे पहले आपको बता दूं, अगर आपने मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं किया तो फटाफट फॉलो कर लो। मैं बिहाइंड द सीन वहां डालता हूं अपनी वीडियो का कि मुझे कैसे तकलीफ आती है वीडियो बनाने में। खैर, अपनी यहाँ पे देखिए आवाज को, ये मैंने आपको बताई थी लालू प्रसाद जी की मिमिक्री में, ये करना है। उसी तरह यहां से स्टार्ट करना है। ये यहां से निकालेंगे ना, आपको बड़ी तकलीफ नहीं होगी निकालने में, तुरंत आसानी से आवाज निकल जाएगा। ये कुत्ते के बच्चे, ये हो गया। तो ये सब आपको डायलेक्ट प्रिपरेशन होगी, बॉडी जेस्चर हो गया आपका, जितना भी फीलिंग्स मैंने आपको बता दी कैसे निकालते हैं, कॉपी करते हैं। अब आती है बात आखिरी पॉइंट की, और वो है आपका पूरा जो मैंने कभी ये मिमिक्री वीडियो में बताई नहीं है आपको, इस बार इस वीडियो में आपको बताता हूँ। ये पूरा आपका फ्रेमिंग, ये फ्रेमिंग क्या होता है भैया, देखो फ्रेमिंग क्या होता है कि जितनी आपकी, अगर मैंने आपको टिप्स बताई है, अगर सारी टिप्स आप कॉपी कर लेते हैं तो अंत में आता है फ्रेमिंग। फ्रेमिंग में क्या होता है कि सारी चीज को एक जगह पुट कर दो, डाल दो। अगर जितनी चीजों को आप डाल दो तो वो बन जाता है। जैसे कि आपने चीनी में डालो, सूजी डालो, दूध या फिर पानी डालो तो हलवा बन जाता है। उसी तरह जितने पॉइंट्स है सबको डाल दो तो ये मिमिक्री बन जाती है। वो कैसे? वैसे ये कहना बेहद आसान है, लेकिन आप इसे ट्राई करके देख सकते हैं, थोड़ा मुश्किल लगेगा आपको। अच्छा चलिए, एक आपको मैं डायलॉग बताता हूं, मैं आपको एक डायलॉग बताता हूं। देखो, जैसे कि लाला वाला डायलॉग है जिसे मिथुन चक्रवर्ती साहब कहेंगे, ओए लाला एक बात पता है क्या। तो इस वाली आवाज में क्या है कि ये थोड़े भाई साहब जो है मिथुन चक्रवर्ती साहब, ये थोड़े अटक अटक के बोलते हैं, ओए, जैसे थक गए हैं वो। और उसी तरह धर्मेंद्र में क्या है कि मैं किस्म, ये इनकी आवाज में थोड़ा क्रूर भरा हुआ रहता है, थोड़ा कठोर है, और आवाज बड़ी स्वीट है लेकिन डायलॉग थोड़ा कठोर होता है। खैर, उम्मीद करते कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। ये वीडियो अगर पसंद आया तो फटाफट लाइक करें, कमेंट करें आपको कैसा लगा। अगर आपने हमारा दूसरा चैनल शील ब्लॉग को सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट उसे सब्सक्राइब करें। और अगर हमारा तीसरा चैनल जिसका नाम है TTS न्यूज यानी कि द ठाकुर साहब, वो सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट सब्सक्राइब करें, और साथ में घंटा का आइकन दबाना मत भूलना। और इंस्टाग्राम पर प्लीज यार फॉलो करके मुझसे चैट भी कर सकते हो वहाँ पे, और फिर आओ यार वहाँ पे, बड़ा मजा आएगा। मैं बिहाइंड द सीन भी डालता हूँ, कैसे कैसे वीडियो बनाने में मजा आता है। तब तक देखते रहिए, हंसते रहिए, कॉमेडियन शील जो आपके दिलों में जगाए हंसी की फील। कीप शेयरिंग एंड सपोर्टिंग। थैंक्स फॉर वॉचिंग, बाय बाय, जय हिंद।